Namaste and welcome to Geeta's Kitchen. In this video, we will see how the traditional Vedic Bilona method of making ghee from pure A2 Desi cow's milk. Pure ghee has always been recommended by our mothers and grandmothers for healthy bone growth and development of brain, and also finds a place in Ayurveda. The Sanskrit word go means cow. So cow has been derived from gau. And cow's milk is said to be very good because it builds up the sattva guna quality in us. This evening we saw how the cows were milked. Now it takes place twice a day. Now this morning again they have milked the cows. And ये क्या बर्तन किसका स्टील का है? ये SS 304 का है. 304 grade, food grade stainless steel. Everything is taken care of, and the milk is now boiled. Yeah, iron. In a huge iron kadai. And then when it is cooled to room temperature, तब उसको दही जमाएंगे ना आप. Again using a firewood, it is being boiled over here. अभी क्या करने वाले हैं भाई? ये गाय का जो शाम को दूध गर्म किया था ना, उसका ये दही बना है. अभी इसको दही, ये 30 लीटर दही है. इसको मटके में डाल रहा हूँ मैं. एकदम ट्रेडिशनल तरीका है, जो अपने सदियों से ऋषि परंपरा से जो करते हैं ना, वही है. And now, then it was set into curd. Now 30 liters of curd have now been transferred into this mud pot for churning in the traditional Vedic way of making butter. 4 liter water hai. Normal water. Chandan, sandalwood. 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 Okay. This is called the Bilona. Yes. Is it called Bilona? Yes, yes, yes. So because it is such a large quantity, they are using the machine to churn it. कम स्पीड में जा रहे हैं ना? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल. यहाँ से स्पीड आगे पीछे हो सकती है. स्पीड कंट्रोलर. एकदम स्लो, जैसे ह्यूमन मनुष्य. जैसे ह्यूमन, वी यूज्ड टू डू लाइक दिस विद अ रोप. मस्ट हैव सीन इन ऑल पिक्चर्स ऑफ कृष्णा स्टोरीज. सो वन क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज, सो सिमुलेटिंग द सेम मोशन बट फॉर लार्ज क्वांटिटी इट इज मोटराइज्ड. So this is the Vedic Bilona way of making butter from the curd. It is the traditional method. Kitna time lagega is? 14 minute. 14 minute. Only 14-15 minute mein ye butter ready ho jayega. Aur uske baad hum isko nikal lenge. Uske baad usko garam karke ghee banayenge. Ghee banayenge. So he says this is made out of sandalwood. What is the benefit? क्या खास है इसमें? Sandalwood से मंथन करने से मक्खन जो तैयार होता है और उसका जो घी तैयार होता है, वो उद्यमी मनुष्य, विकृत मतलब डेंजर माइंडेड इंसान को शांत करने का काम करता है. सात्विक गुण है. एकदम एकदम रिलैक्स. So it makes your mind also. It has an effect. See, food not only has effect on our body, it has an effect on our mind also. So it makes us less stressful and more peaceful also. Many type of woods, bilona jaise sandalwood, babul, arjun, palas, sami, peepal, aise alag type of. So if you go to their website, all these details are available. And Ramesh bhai tells me that this entire machine also has been developed by him only, this technology. Yes, yes. For using this to churn the curd in the traditional way. कई लोग दूध की मलाई से बनाते हैं मक्खन, बट ये तो दही से बनता है ना. दही ट्रेडिशनल मेथड. हाँ, मलाई से, मलाई जो है ना वो क्रीम सेपरेटर से निकलती है. और उसका आयुर्वेद में कोई रेफरेंस नहीं है. नहीं, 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 नहीं.
तो जो आयुर्वेद में वो सही ऑथेंटिक है, हाँ, ये दिस सिस्टम इज आयुर्वेद ऑथेंटिक, यस यस, सो मिल्क टू कर्ड, कर्ड टू बटर, बटर टू घी, दैट इज द कंप्लीट साइकिल, एंड नॉट टेकिंग आउट बटर फ्रॉम द क्रीम ऑफ मिल्क, दैट इज नॉट द आयुर्वेदिक अप्रूव्ड मेथड, जस्ट बाय द बटर फ्रॉम पैकेट्स फ्रॉम सुपरमार्केट्स, बटर और घी, वी हैव नो आइडिया अबाउट द प्रोसेस और द मिल्क व्हिच वाज यूज्ड इन मेकिंग दैट बटर एंड घी. Here you have seen everything, right from the source, the Gir cows, how they were milked, how they have been boiled, the milk has been boiled, how it has been set to curd, the next step in the process of churning the curd using this Bellona, and that too a slow rotation process. So heat is not generated. So he is taking care of everything in a typical Ayurvedic medical way. And next we will see how the butter, so he has developed even the ये इसका निशानी है, मक्खन इस पे नहीं चिपकता, इस पे नहीं चिपकता, तो समझ लेना ओरिजिनल है, ओके, और टाइम पे हुआ है. अच्छा, यदि ज्यादा चल जाता ना तो पतला हो जाता है, ये पूरा चिपक जाता है, और कम चला है ना तो भी ये चिपक जाता है, परफेक्ट टाइमिंग, कम निकल रहे पे ये साफ निकलता है. अच्छा, सी हाउ ब्यूटीफुली द बटर हैज कम अप, वाह, और हमारी दादी भी क्या बोलते, सुबह सुबह के टाइम में निकलना है बटर हमेशा, दिन में नहीं निकलना, बटर निकलना है दिन में, दही को टच नहीं करना होता है. हाँ, अर्ली मॉर्निंग्स आर द बेस्ट टाइम फॉर चर्निंग द बटर, 4 बजे के बाद. हाँ, दिस इज अ वंडरफुल अपॉर्चुनिटी फॉर गेटिंग बैक टू आवर रूट्स, फॉर सीइंग आवर ट्रेडिशंस, द टिपिकल Vedic Bellona method of taking out the butter. Cleanly washed, sanitized hands, nothing to worry, and he also insists that we have this cap on so that the place's hygiene is maintained very well. So this what remains is the chas or buttermilk, which again is very very good for your digestion. मिल्क में से इतना बटर निकला आपको? हाँ, तोलना है क्या इसको, वजन करना है? वजन करना है क्या इसका? बता देंगे कितना, अंदाजा कितना होगा ऐसा बता दो. 1 किलो. 1 किलो बटर निकलेगा. हाँ, 30 लीटर से 1 किलो बटर निकलता है. हाँ, बिकॉज दैट इज दिस पर्टिकुलर गीर काउ मिल्क है ना. Yes. करोगे? नेवर लूज एन अपॉर्चुनिटी फॉर दिस लवली मक्खन, फ्रेश फ्रेश मक्खन. सो simply divine, divine not only because of the milk, because of the process in which it is made, the process, the affection, everything goes into this wonderful taste. This is the butter which he has taken out. Kitna kg makhan hai bhai isme? Ye 15. 15 kg. Ye 15. Kilo makhan. માખણ છે ને ઢીલું થઈ ગયું એટલે ધોવા હે નહીં, ધોવું તો. સો વન પાર્શન ઓફ ધ પ્રોસેસ, ટેકિંગ આઉટ મિલ્ક, સેટિંગ ઇટ ટુ કર્ડ, ઓર ફિર વો બિલોના સે મથન કરકે મખન નિકાલા. અભી કન્ટિન્યુએશન ઓફ પ્રોસેસ હે. યે ક્યા પત્ર હે ભૈયા? યે બેલ પત્ર હે, બેલ પત્ર. બેલ પત્ર. હા, સી બેલ પત્ર યુ કેન રેકગ્નાઇઝ લાઈક ધીસ, ઇટ ઓલવેઝ કમ્સ વિથ 3 લીવ્સ. હા, યે ક્યું ડાલતે હે ઇસમે? યે ઘી કી लाइफ बढ़ जाती है. हाँ, दाने बढ़ जाते हैं. शेल्फ लाइफ इंप्रूव्स व्हेन यू ऐड दिस बेलवा लीव्स टू इट.
एंड क्वालिटी क्वालिटी टेक्सचर भी मोर ग्रेनी टेक्सचर है ना। थर्टी केजीस ऑफ बटर, फ्रेश बटर, मेड फ्रेश घी। इसको कंटिन्यू करना पड़ता है क्या? नहीं ना। हो गया। हाँ, अभी घी तैयार है। हाँ। The butter has been perfectly melted into घी। हाँ। तो ये आपका फिनिश्ड घी है। हाँ, फिनिश्ड घी। अच्छा, सो फ्रॉम मिल्क दे सेट इनटू कर्ड, फ्रॉम कर्ड दे रिमूव द बटर एंड द बटर हैज नाउ बीन मेल्टेड इनटू फ्रेश घी व्हिच ही इज नाउ फिल्टरिंग इन फिल्टरिंग आउट इनटू दिस। दिस इज द ए टू गीर काऊ घी। यस। इस घी का हेल्थ बेनिफिट्स कुछ बताइए। ये घी जो है ना, ये घी अष्टांग हृदय शास्त्रों के रेफरेंस के हिसाब से मेघ्यावर्धक है। मेघावर्धक मतलब याददाश्त बढ़ाता है। हाँ। शरीर के अंदर चलने वाला लुब्रिक ऑयल ऑयल बढ़ाता है, तेज बढ़ाता है, बल बढ़ाता है, रस बना बढ़ाता है, वीर्य बढ़ाता है। शरीर का पूरे पूरा जितने भी शरीर के अंदर एलिमेंट्स लगते हैं वो सबको ये मजबूत करता है, ऐसा आयुर्वेद में लिखा हुआ है। अच्छा, अष्टांग हृदय में घी के बारे में बहुत लिखा हुआ है। और हम लोग जो सिटीज में जो भी घी मिलता है ना सुपरमार्केट में, वो तो ए टू का नहीं होता, बट उसका और इसमें फ़र्क क्या रहता? ये बाज़ार में मिलने वाले घी के बारे में मैं कोई कॉमेंट नहीं करूँगा, बट मेरा जो है वो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज लकड़ी का बिलोना है, मिट्टी का मटका है, गिर गाय का दूध है, उसको बॉइल्ड करते हैं, बाद में उसको दही जमाते हैं, बाद में उसको मॉर्निंग में मंथन करते हैं, उससे बटर निकालते हैं, उसके बाद उसको गर्म करते हैं। हाँ जी। तो हमारा क्वालिटी ये है, बाकी मार्केट में तो देखो हमारा हमारे यहाँ जब मंथन से बटर तैयार करते हैं तो 31 लीटर मिल्क से 1 किलो घी बनता है। Okay. और मार्केट में 700 में किलो घी मिलता है। वाई पॉसिबल? कैसे पॉसिबल हो सकता है ये? क्या तो दिस इज प्योर वन विदाउट एनी एडल्ट्रेशन और एनीथिंग एल्स एडेड टू इट। रमेश भाई, वन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यस। दिस गिर गौ गाय इट गिव्स यू ए टू मिल्क एंड यू सेइंग ए टू मिल्क इज वेरी हेल्थी, है ना? यस। तो मेरे को ये समझाइए कि ए वन मिल्क और ए टू मिल्क में फर्क क्या है? ए वन एक प्रोटीन है, वन टाइप ऑफ प्रोटीन, एंड ए टू इज वन टाइप ऑफ प्रोटीन, पर ए टू प्रोटीन इज हेल्थ बेनिफिशियल और ए वन प्रोटीन इज बैड। तो ए टू प्रोटीन जो है ना, ऐसे देसी गाय भारतीय गाय के दूध में 5100 एलिमेंट है ऐसा। ए वन प्रोटीन का रिसर्च किया गया है, वो एक प्रोटीन है, लेकिन ऐसे बहुत सारे प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन, गोल्ड, एमिनो एसिड, बहुत सारी चीज़ें दूध के अंदर है जो देसी गाय के दूध के अंदर है, जो बाकी किसी प्राणियों के अंदर नहीं है। So, अपना इंडिजिनस ब्रीड देसी गिर गौ में, एनी देसी गौ, एनी देसी गौ, 42 देसी ब्रीड, इंडिजिनस ब्रीड इज गवर्नमेंट हर्ड रजिस्टर सेंटर इन रजिस्टर। अच्छा, तो इसमें उनमें से एक है, उनमें से एक है गिर गाय। गिर गाय, और इसलिए उसका ए टू का जो दूध है वो सर्वश्रेष्ठ है। यस। एंड उसे जो भी बन जाता है दही और बटर मिल्क, बटर की सारे गुण इसमें आ जाते हैं। वेरी।